द सांता अपनी स्लेज में तेजी से उड़ रहा है जब अछू स्लेज अचानक आकाश में घूमती है। टेक्स्ट। उह ओह क्या हुआ? सांता हंसता है। हो बहुत ठंड। एक छोटा सा एल्फ सांता को एक गर्म स्कार्फ देता है। रेनडियर हंसते हैं। सांता स्कार्फ पहनता है। बूम। स्लीग और भी चमकदार हो जाता है और फिर से आसानी से उड़ता है। अंत प्लस।